क्या लगता है आपको, सर्दियों का सीजन चल रहा है? बिल्कुल नहीं, ये सीजन चल रहा है कोल्ड एंड कफ का। तो इससे बचने के लिए मैं आपको एक हैक बताने जा रही हूँ। नोट कर लो, सबसे पहले करना क्या है आपको, एक बनाना लेना है, उसके ऊपर डालना है आपने इलायची पाउडर, वो डेली बेसिस पे खाओ। कोल्ड एंड कफ से तो दूर रहोगे ही रहोगे, साथ में आपकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाएगी। अब आप पूछोगे इसको कब खाना है? इसको आपको लेना है डे के फर्स्ट हाफ में, मतलब 12 बजे से पहले पहले। फॉर मोर टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो हेल्दी टू बी फिट।